दोस्तों अब करते हैं बात इसको ट्रीटमेंट के हवाले से। तो ट्रीटमेंट के हवाले से अगर बात करें तो मरीज को सिम्टोमेटिकली ट्रीट किया जाता है, यानी कि उसको बुखार कम करने के लिए, जिस्म दर्द को कम करने के लिए अद्वियात दी जाती हैं, एंटीपायरेटिक पेन किलर्स वगैरह दी जाती हैं। उसके साथ साथ एंटी एलर्जिक मेडिसिन दी जाती हैं। उसके साथ साथ मरीज को जिस तरह की अलामत आ रही हो उस तरह की अद्वियात अप्लाई की जाती है। अगर हम होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की बात करें तो आपको पता है ये इनफरादियत पे काम करती है। हर मरीज की कोई अलहदा ही मेडिसिन निकलती है, लेकिन जो मोस्ट कॉमन अद्वियात मरीजों के अंदर सीजनल चेंजेस में इस्तेमाल होती हैं उसमें एकोनाइट, हाइपरसल्फ, ब्रूस्टॉक्स, लेडमपाल, उसके साथ साथ स्पीडोस्पर्मिया, उसके अलावा ब्रायूनिया, इस तरह की अद्वियात हैं जो बहुत ज़्यादा मरीज़ों के अंदर इस्तेमाल की जाती हैं और इस तरह की अद्वियात के मरीज़ ज़्यादा मिलते हैं। इनमें से टॉप रेमेडीज़ की अगर बात करें तो आर्सेनिक एल्बम भी उन रेमेडीज़ के अंदर आती है जिसके मरीज़ सीजनल चेंजेस के अंदर बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। और कॉमन जो फ्लू मरीज़ों के अंदर पाया जाता है उसमें आर्सेनिक एल्बम, इलियम सिपा, यूफ्रीजिया, एकोनाइट, सल्फर, ब्रायूनिया, रूस्टॉक्स, लेडमपाल, इन्हीं अद्वियात के मरीज ज़्यादातर हमारे पास आते हैं।